साथियों नमस्कार, जय श्री राम, हर हर महादेव। मैं धनपाल सिंह बड़सी आपका अपने चैनल शिवा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम फिर हाजिर हैं एक नई वीडियो में नए रोग की रामबाण नुस्खे की जानकारी के साथ। आज मैं आप लोगों के साथ खांसी रोग के बारे में चर्चा करूंगा और इसका जो रामबाण नुस्खा है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। खांसी के होने के अनेक कारण हैं। यह मौसम के कारण भी हो जाती है, जैसे जैसे मौसम में परिवर्तन होता है तो भी खांसी हो जाती है। कई बार धूल मिट्टी के कारण भी हो जाती है और कई बार खान पीन के कारण हो जाती है। खांसी बच्चों में और बड़ों में अलग अलग प्रकार से होती है। बच्चे जो ज़्यादा छोटे होते हैं वो मलगम को बाहर नहीं निकाल पाते, उन्हें खांसी से ज़्यादा समस्या होती है। जब छोटे बच्चों को खांसी होती है तो उनको कई बार खांसते खांसते हुए बेहोश भी हो जाते हैं। उन बच्चों का खांसी रोग के समाधान के लिए मैं आप लोगों के साथ नुस्खा शेयर करने जा रहा हूँ। इसके लिए हमें चाहिए 10 ग्राम वंशलोचन, 10 ग्राम भुनी हुई फिटकरी और 10 ग्राम पीसी हुई मिश्री। इन तीनों वस्तुओं को हमें अलग अलग कूट पीस कर चूर्ण बना लेना है। और जो बच्चे खांसते खांसते बेहोश हो जाते हैं या इतने छोटे हैं कि वो अमलगम को बाहर नहीं निकाल पाते, उन बच्चों को इन तीनों औषधियों से जो चूर्ण तैयार होता है उसकी आधा ग्राम सुबह और आधा ग्राम शाम को दी जा सकती है। इससे उन्हें बहुत ही जल्दी लाभ प्राप्त होता है। जहाँ तक बड़ों की बात की जाए तो बड़ों के लिए भी खांसी का एक रामबाण नुस्खा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। इसके लिए हमें कुछ आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की आवश्यकता पड़ेगी जो हमें पंसारी की दुकान से आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले लेनी है 10 ग्राम काली मिर्च, 20 ग्राम पीपल, 40 ग्राम अनार के छिलके तथा 6 ग्राम यौगक्षार। इन चारों वस्तुओं को अलग अलग कूट कर पाउडर बना लेना है, पाउडर बारीक बनाना है और फिर इनको इकट्ठा कर लेना है। अब इन चारों वस्तुओं को पाउडर को इकट्ठा करके 80 ग्राम गुड़ में मिलाकर लगभग 3-3 ग्राम की गोली बना लें। इन गोलियों को मुंह में रखकर चूसने से सभी प्रकार की खांसी ठीक हो जाती है, चाहे वह गीली खांसी हो चाहे वह सूखी खांसी हो। आप सभी को यह जानकारी कैसी लगी यह आप कमेंट के माध्यम से वीडियो में ज़रूर बताएं और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यह नुस्खा आपको बनाने में किसी प्रकार की समस्या हो तो आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं या यह गोलियां हमसे बनवा सकते हैं। इसके अलावा अगर खांसी के बारे में या शरीर के अन्य किसी रोग के बारे में आपको अधिक जानकारी चाहिए या कोई रामबाण नुस्खा चाहिए तो आप हमसे हमारे व्हाट्सएप नंबर 9991577989 पर संपर्क कर सकते हैं। और आप सभी से पुनः रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल शिवा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके। क्योंकि इस चैनल पर प्रतिदिन एक वीडियो एक रामबाण नुस्खे के साथ आप लोगों के साथ शेयर की जा सकती है, जिससे कि आप इन बीमारियों का घरेलू उपचार कर सकें। अंत में आप सभी की कुशल मंगल की कामना के साथ आपसे विदा लेते हैं। जल्द ही अगली वीडियो में पुनः मुलाकात होगी एक नए रोग के रामबाण नुस्खे के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हिंद।